हेलो मिस संध्या जी। आज मैं आपके लिए बहुत ही प्यारा खास लव शायरी लेकर आया हूँ। ज़रा इसे ध्यान से सुनिएगा। एक आरज़ू सी दिल में अक्सर छुपाए फिरता हूँ। प्यार करता हूँ तुझसे पर कहने से डरता हूँ। नाराज ना हो जाओ कहीं मेरी गुस्ताखी से तुम, कि नाराज ना हो जाओ मेरी गुस्ताखी से तुम। इसलिए खामोशी से तेरी धड़कन सुना करता हूँ।